في التوراة ومثل في الإنجيل كذرع أخرج شته فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يوجب زرعا ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما آمنت بالله صدق الله مولانا अब अब्दुल लतीफ भट्टी साहब जी उनसे गुजारिश है कि वो आए और जो है ना उसके चांद शाह जो हैं कुछ करें। कोई सलीका मेरी बंदगी है ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है कोई सलीका है आरज़ू का अता किया मुझको दर्द उल्फत कहाँ थी इस पुरखता की किस्मत मैं इस करम के कहाँ था काबिल हजूर की बंदा परवरी है ये सब तुम्हारा करम है आका बशीर कहिए नजीर कहिए उन्हें सराजे मनीर कहिए जो सर बसर है कलाम रबी जो सर बसर है कलाम रबी वो मेरे आका की जिंदगी है ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है कोई सलीका है आरज़ू का किसी के सामने क्यों उठाए किसी के आगे हाथ क्यों फैलाए तुम्हीं से मांगेंगे तुम ही दोगे तुम्हारे दर से लो लगी है ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है कोई सलीका है यार मैं सुल्तान अकबर अली खान वाली सुल्तान नाजरीन हूँ बतौर सदर जिला मुस्लिम कॉन्फ्रेंस मीटर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जिला मीट पर खुदा को आजर नाजर जानकार अल्फन ऐद करता हूँ कि मैं बतौर जमात के
बाद कवायद और जाबत की पाबंदी करूंगा और जमात की भलाई के लिए और जमात की भलाई के लिए हर मुमकिन मेहनत करूंगा और अपने ओहदे को सिर्फ और सिर्फ जमात के मफादात सिर्फ और सिर्फ जमात के मफादात के लिए इस्तेमाल करूं। खुदा हमारा بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم معزز اراكين مسلم كونفرنس میں آپ سب کو اس اجتماع میں جو مسلم کانفرنس کے ضلع کے کارکنوں پر مشتمل ہے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ جس ذوق اور شوق کے ساتھ جس محبت کے ساتھ ضلع بھر کے گوشے گوشے سے یہاں تشریف لائے ہیں اس کے لیے آپ کو مبارکباد دیتا ہوں آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں برادران عزیز یہ ہماری انتخابی مہم کے ابتدائی دور کا تیسرا اجتماع ہے اس سے پہلے مظفر آباد باغ اور رابلہ کوٹ میں اسی طرح کارکنوں کا ایک ایک اجتماع ہم منعقد کر چکے ہیں اور اس کے بعد پھر باقی اجتماعات ہوں گے پہلی بات تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ انتخابی مہم ہم پہلے بھی انتخابات لڑتے رہے ہیں لیکن اس بار آپ نے دیکھا ہوگا کہ انتخابی مہم کو ہم نے اور زیادہ منظم بنانے کی کوشش کی ہے کیونکہ وقت کے تقاضے روز بروز بدل رہے ہیں اور اس کے مطابق ہمیں بھی اپنا فرض ادا کرنا ہے چنانچہ طریقہ ہم نے یہ اختیار کیا ہے پہلے تو یہی بات میں اپنے بھائیوں اور عزیزوں کو سمجھانا چاہتا ہوں اور یہ اس لیے بھی سمجھانا چاہتا ہوں کہ اگر ہم نے نظم و نسق کی پابندی نہ کی ایک ہجوم کے طور پر ہم کام کرتے رہے تو اس کا کبھی اچھا نتیجہ بھی ہو سکتا ہے خراب بھی ہو سکتا ہے لیکن نظم و نسق کے ذریعے تھوڑے لوگ بھی زیادہ بہتر نتیجہ پیدا کر سکتے ہیں اس لیے اولین گزارش آپ حضرات سے یہ ہے کہ جو نظم و نسق انتخابات کے لیے ہم لوگوں نے سوچ کر ترتیب دیا ہے اس کی سختی سے پابندی کریں۔ مسلم کانفرنس ایک بہت بڑی جماعت ہے خدا کے فضل و کرم سے، اگرچہ علاقہ چھوٹا ہے جہاں ہم آپریٹ کر رہے ہیں، لیکن جماعت اپنے عقیدے نظریے اپنے عمل اپنے مستقبل کے لحاظ سے دیکھیں تو بہت بڑی جماعت ہے، اور یہ غالباً سارے برے صغیر کی جماعتوں میں سیاسی جماعتوں میں واحد جماعت ہے کہ جو ابھی تک اپنے کردار کو قائم رکھے ہوئے۔ اکثر اور بیشتر جماعتیں سیاسی جماعتیں اپنے کردار سے محروم ہو گئی، لیکن یہ اللہ کا کرم ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ ہماری جماعت کے مخلص کارکنوں کی موجودگی ہے، اخلاص مند لوگوں کی، کہ جس کی وجہ سے ہم ابھی تک اپنے کردار کو برقرار رکھے ہوئے بڑے مشکل حالات میں۔ ان حالات کا اگر کوئی مورخ لکھے گا تو اندازہ ہوگا کہ کن مشکل حالات میں جماعت کے کارکنوں نے، اخلاص مند کارکنوں نے، جن کے پاس نہ کوئی بڑی دولت ہے نہ مال ہے نہ کوئی اور کمال ہے، اپنی اخلاص مندی کی وجہ سے اس جماعت کے کردار کو قائم رکھا ہے۔ اور میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ ہزار طوفان سیاست میں اٹھے، لیکن اگر اس کردار کو آپ نے قائم رکھا تو ان سب طوفانوں کا رخ انشاءاللہ آپ موڑ دیں گے۔ اس لیے پہلی بات تو مجھے یہی زور دے کر آپ سے کہنا ہے کہ جو نظم و نسق ہم نے مرتب کیا ہے اس کو پورے خوش دلی کے ساتھ محبت کے ساتھ اس کو قبول کریں۔ بعض وقت ایسے آ جاتے ہیں
कि जब जमातें कमजोर होने लगती हैं और फर्द ताकतवर होने लगता है, ये चैलेंज अक्सर आ जाता है। अभी जब जनरल ज़ियाउल्लाह शहीद हुए हैं तो मुझे फौरन महसूस हुआ कि जनरल ज़ियाउल्लाह की शहादत के बाद सूबे ताकतवर हो जाएंगे और मरकज कमजोर हो जाएगा। अब मेरा अपना एहसास था, मेरी अपनी समझ थी, मैंने उसी वक्त चारों वज़राए आला, चारों सूबों के वज़राए आला को खत लिखा और उनसे यह कहा कि जनरल ज़ियाउल्लाह की शहादत से मरकज कमजोर हो जाएगा, सूबे ताकतवर हो जाएंगे। सूबे ताकतवर होंगे, मरकज कमजोर हो गया तो फिर पाकिस्तान का इस हैसियत पर कायम रखना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए मैंने उनको खत लिखा कि इस मौके पर करना यह चाहिए कि आप जो ताकतवर हैं चारों वज़राए आला, आप अपने इख्तियारात को रजाकाराना तौर पर मरकज के हवाले कर लें ताकि मरकज ताकतवर है। यह हो जाता है जमातों में भी, मुल्कों में भी हो जाता है। हमारी जमात में भी ये चैलेंज कुछ अरसे से हमें दरपेश है कि अफराद ताकतवर हो जाते हैं, वो अकड़ जाते हैं, डट जाते हैं, उनका हक भी होता होगा, ताकत भी होती होगी, सब बातें जायज होंगी। लेकिन ये बात याद रखो कि अगर जमात कमजोर हो गई तो फर्द की ताकत कोई माने नहीं रखती। फर्द फिर सौदेबाजी करके अपना वक्त गुजारेगा, फिर वो इज्जत से वक्त नहीं गुजार सकता। और ये हमारे सामने पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में जो सियासत का हशर है कि बड़े बड़े ताकतवर फर्द रिश्वत देकर, लालच देकर, सौदेबाजी करके अपनी इज्जत बरकरार रखे हुए, क्योंकि जमातें कमजोर होगी। ये वो चैलेंज है जो इस वक्त हमें भी दरपेश है। पिछले 90 के इलेक्शन में हम कुछ सीटें इसी वजह से हारे हैं कि बाज हमारे भाई कारकुन, मैं उनके इस्तेहकाक पर कोई बात नहीं करना चाहता कि उनका हक था, नहीं था, कम था, ज्यादा था, क्या था, लेकिन उन्होंने अपने आप को ताकतवर समझा या ज्यादा हक पर समझा और हमारी बात नहीं मानी। जब नहीं मानी तो हम इलेक्शन हार गए। इलेक्शन हार गए, न उनकी इज्जत रही, न हमारी इज्जत रही, न जमात की इज्जत रही। और अगर जमात की वो इज्जत होती, वो मुकाम होता, तो कल आपने यहां एक जलसे में जो बातें सुनी है, ये बातें आपको न सुनना पड़ती। उसी से आप अंदाजा कर सकते हैं कि इस वक्त हम किस मुकाम पर आगे खड़े हो गए। ये चैलेंज हमें आज फिर दरपेश। मैं उसूलन भी आप सर्च करना चाहता हूं, आप सब पढ़े लिखे जिम्मेदार लोग हैं, कोई जलसा आम नहीं है, ये कारकुनों का जलसा है। और वक्त ऐसा आ गया है कि आपको सिर्फ अमल ही नहीं करना है बल्कि अमल करने के लिए फलसफा भी समझना है। अमल करना ठीक है, एक आदमी नमाज पढ़ता ठीक है, लेकिन अगर वो सारी जिंदगी उसे नहीं समझा कि मैं नमाज क्यों पढ़ता हूं तो फिर क्या करता रहा है नमाज पढ़ के। उसको कभी तो ये ख्याल आना चाहिए कि मैं ये मालूम करूं कि ये वर्जिश 5 वक्त मैं क्यों करता हूं। जब उसका फलसफा समझेगा तो उसकी नमाज का अंदाज ही बिल्कुल बदल जाएगा और हो जाएगा। इसलिए दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूं वह यह है आप हजरात से कि फर्द का फैसला जमात के फैसले के ताबे करेंगे तो फर्द भी बाइज्जत होगा, जमात भी बाइज्जत होगा। अगर फर्द अपने फैसले पर डटा रहेगा, जमात छोटी हो या बड़ी हो, जमात कायम ही तब रह सकती है कि फर्द फैसले अपना उसके मातहत कर दे। और मैं ये बात आज नहीं कह रहा हूं, मेरी सारी जिंदगी रईसुल अरार चौधरी गुलाम अब्बास के साथ इस बात की मजर है कि बड़े मुश्किल वक्त आए, ऐसे हंगामी वक्त आए और ऐसे मुश्किल आजमाइशी वक्त आए, मगर ये उसका करम है, मेरा कमाल नहीं है कि उसने मुझे तौफीक दी कि हमने अपने फैसलों को कायद के और जमात के फैसलों के मातहत कर दिया। उसका नतीजा ये हुआ कि हम आज तक बाइज्जत हैं, जिंदा हैं, सलामत हैं, जमात भी आपकी चल रही है। आज फिर हमें वही चैलेंज है कि इंतखाब हो रहा है, इंतखाब में एक एक सीट पर चार चार आदमियों का हक है, पांच पांच आदमियों का हक है, बरादरी वाले भी हैं, कुंभे वाले भी हैं, पैसे वाले भी हैं, सियासी खिदमत वाले भी हैं, सब बातें हैं। लेकिन आपने देखा कि ये जो बात मैं आपसे कह रहा हूं इसकी एक बड़ी तारीफी मिसाल आपके सामने है, मैं वो याद दिलाना चाहता हूं। वो तारीफी मिसाल हजरत खालिद बिन वलीद की है रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, कि उन्होंने जब फतूहात बहुत हो गई और लोगों को यह ख्याल पैदा हो गया कि खालिद बिन वलीद के बगैर फतह ही नहीं हो सकती, तो सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उनको माजूर कर दिया और फिर वो एक सिपाही की हैसियत से लश्कर-ए-इस्लाम में खिदमत करते रहे।
लेकिन कोई कह सकता है तारीखदान के खालिद बिन वलीद के मर्तबे में कोई कमी हुई उससे? खालिद बिन वलीद का मर्तबा कई गुना बढ़ गया तारीख इस्लाम में, उस वजह से कम नहीं हुआ। और इसीलिए इस्लाम की जमीयत और इस्लाम की जमात कायम रही और ताकतवर रही। हमारे माशरे में बदकिस्मती से इस बात का एहसास नहीं है। हमारे माशरे में फर्द अकड़ जाता है और वो ताकतवर बन जाता है और जमात को पामाल कर देता है। जब जमात नहीं रहती तो वो भी फिर भेड़ियों की नजर हो जाता है, जंगल में वीराने में चला जाता है, फिर उसकी भी कोई हैसियत बातें नहीं रहती। तो ये एक चैलेंज हमें आज फिर वही दरपेश है कि जिसमें फर्द को अपना फैसला जमात के फैसले के ताबे करना है, दिल से करना है, शौक से करना है। ये जब एहतसाब हो रहा था माशाल्लाह के जमाने में, तो मेरा फैसला यह था कि मैं एहतसाब के सामने नहीं जाऊंगा। मेरे सब जमात के दोस्तों को पता है, मैं समझता था मेरी बेइज्जती है कि एक सियासतदान होकर, और फिर एक ऐसा सियासतदान जिसके बाद सारी हुकूमतें और सियासत मार्ज वजूद में आई यहां, तो मुझे सेशन जज या कोई और सरकारी मुलाजिम मेरा एहतसाब करे, ये मैं समझता था बेइज्जती है सियासत की और सियासतदानों की। लेकिन मेरी जमात के कारकुनों ने बैठ के फैसला किया और मुझे पैगाम भेजा कि हमारा फैसला ये है कि तुम एहतसाब के सामने जाओगे। तो मैंने कहा सर तस्लीम खान में चले गए, फिर उसी से अल्लाह ने हमको इज्जत दी। तो ये मैं सिर्फ आपको दर्श नहीं दे रहा हूं, मैं इसलिए बताना चाहता हूं कारकुनों को कि मैं भी जमात के अंदर अल्लाह के फजल से एक ताकतवर फर्द। लेकिन उसके बावजूद जब भी कभी जमात ने फैसला किया तो मेरी मर्जी के खिलाफ किया तो अपने जमात के फैसले को मैंने मान लिया। उसका नतीजा ये हुआ कि जमात भी कायम रही और मैं रफ्ता रफ्ता खुदा की मेहरबानी से लोग मुझे कायद भी कहते हैं, प्रेसिडेंट भी कहते हैं, जो मर्जी कहते हैं। ये बात आपको मैं मिसाल के तौर पर अर्ज कर रहा हूं ताकि आप लोग ये ना समझें कि नहीं जी मेरी बड़ी बेइज्जती हो गई, मेरी बात नहीं मानेगी। जमात के मुकाबले में अफलातू हो, लुकमान हकीम हो, किसी की बात कोई माना नहीं रखे। जमात की बात बड़ी है। और फिर जमात भी वो जो नजरिए और अकीदे वाली जमात, कोई चोरों, बदमाशों, डाकों, मुफाद परस्तों, खुद गर्जों की जमात नहीं है, मुखलिस लोगों की जमात है, जिसका एक नजरिया है, जिसका एक अकीदा है, खुदा और उसके रसूल के मानने वालों की जमात है। और हम लोग सियासी जमात होते हुए सियासी जमातों में नमाज पढ़ना जो है उसको आर समझा जाता है। लेकिन आपने देखा कि हम लोग कोशिश करते हैं कि जमात से नमाज पढ़े, मैं खुद इमामत करूं ताकि जमात के अंदर इस्लामी किरदार कायम रहे, बरकरार रहे। ये कोशिश भी हम लोगों ने, तो ऐसी जमात का हुक्म न मानना जो है वो फर्द के लिए बहुत नुकसानदेह। इंतखाबी मुहिम में यही होता है कि फर्द ही लड़ता है। लेकिन इस वक्त मेरा आपसे मुतालबा ये है, मेरी दरखास्त आपसे ये है कि आप ये समझें कि किसी हलके में कोई फर्द उम्मीदवार नहीं है, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस उम्मीदवार, ये बात समझा। अगर ये आप समझेंगे तो इंशाल्लाह मैं अभी से कह सकता हूं कि फिर खुदा के फजल करम से हमारे लिए शिकस्त नहीं हो सकती हमें। अगर ये नहीं समझेंगे आप तो फिर अल्लाह के हवाले, फिर जो मर्जी होता रहे, फिर तो हमारे किसी के बस की बात नहीं। चुनाचे इस गरज के लिए तीसरी बात यह है कि इस मकसद को पूरा करने के लिए तरतीब हमने, तरीकाकार हमने ये इख्तियार किया है कि जिले से चंद लोगों को हमने नामजद किया है, मैंने नामजद किया है, मुंतखब किया मशवरे से। हो सकता है कि जिनको हमने नामजद किया है उनसे और ज्यादा बेहतर कोई कारकुन किसी जगह बैठा हो, यह भी हो सकता है, क्योंकि सब लोगों को तो हम एक वक्त में कर नहीं सकते, एक जगह जमा नहीं कर सकते। नामजद किया है, एक कमेटी बनाई है सारे जिले की, मरकजी कमेटी, जिसमें उम्मीदवार कोई जो है जिसने दरखास्त दी है वो उस कमेटी का मेंबर नहीं है। उम्मीदवारों को बाहर छोड़कर हमने वो कमेटी बनाई है और उस कमेटी का चेयरमैन चौधरी अनवर है, जो जिले के चेयरमैन भी है और जमात के सदर भी थे कल तक। तो इसी जमन में मैं नए सदर और सेक्रेटरी को मुबारकबाद भी देता हूं उनके मुंतखब होने पर, सदर और सेक्रेटरी मुंतखब होने पर। वो कमेटी हमने जिले की बनाई, इस कमेटी को, वो मैं नाम भी आपको पढ़ के सुनाऊंगा, और इस कमेटी को हमने हल्फ दिया है, हल्फनामा भी आपको पढ़ के सुनाऊंगा। पढ़ के इसलिए सुनाऊंगा कि खुदा के सामने तो गवाही है ही, लेकिन लोगों के सामने भी गवाही हो कि जिन लोगों ने हल्फ लिया है
क्या वो हल्फ पर कायम है? क्या वो हल्फ के अंदर बैठ के खिलाफ वर्जी तो नहीं कर रहे? क्योंकि आपको पता लग जाएगा कि जिसने खुदा से हल्फ लिया है अगर वो खिलाफ वर्जी कर रहा है आपके सामने तो वो झूठा है, जो खुदा का झूठा है वो आपका सच्चा नहीं हो सकता। इसलिए मैंने हल्फ दिया है उनको कि कोई बरादरी नहीं करेंगे, कोई धड़ेबंदी नहीं करेंगे, कोई कबीले की बात नहीं करेंगे, कोई इलाके की बात नहीं करेंगे, कोई जाति ताल्लुक और दोस्ती की बात नहीं करेंगे, लालच की बात नहीं करेंगे। कोई पैसे लेकर भी, ये जब टिकट दिए जाते हैं तो लोग पैसे लेकर भी सिफारिशें करते हैं, और आपके यहाँ तो शायद ये रिवाज नहीं है लेकिन बाकी मुल्क के हिस्सों में तो एक एक सीट पर करोड़ करोड़ रुपया भी लोग रिश्वत देते हैं टिकट के लिए। तो कहीं आप भी ना शुरू कर दें, खुदा न करे। लेकिन ये है कि इस तरह ये नहीं करेंगे और ज्ञानदारी से और ईमानदारी से इखलासमंदी से राय देंगे। वो राय पर्दे में रखेंगे, आपस में तो बात करेंगे लेकिन एक दूसरे पर बाहर हल्के में बात नहीं करेंगे। वो राय मुझ तक आएगी। वो राय देने से पहले हर उम्मीदवार से मिलेंगे, उसको हल्फ देंगे। वो हल्फनामे भी हम तरतीब देकर लाए और उम्मीदवार से मिलने के बाद फिर वो हल्के के कारकुनों से आज ही, यहां जो कारकुन आए हुए हैं आज ही इनके साथ बैठकर बात करेंगे। एक बात मैं उम्मीदवारों से कहना चाहता हूं, जो भी उम्मीदवार हैं, कि अपने साथ ऐसे वोटरों और सपोर्टरों को न लाएं, और इस बात को याद रखें कि बेवकूफ की दोस्ती से अकलमंद की दुश्मनी अच्छी होती है। हमारे सपोर्टर मैंने अक्सर देखा है कि बेवकूफ होते हैं, सपोर्ट करते हैं, हमदर्दी करते हैं, लेकिन बेवकूफ वाली हमदर्दी करते हैं, उससे नुकसान होता है। अभी कल बाग में मैंने अपने कमेटी के मेंबरों को बात सुनाई, आपको भी सुना देता हूं। बाग में मैं गुजर रहा था वहां से, तो बहुत हुजूम था लोगों का। एक आदमी के सपोर्टर ने, हमारा कारकुन है, खड़े होकर जोर से कहा, बात सुनो सरदार कयूम। मैं खड़े हो गया हम रास्ते में, तो कहने लगा फला आदमी जो उसने बड़ी खिदमत की है उसको टिकट देना चाहिए। वहीं एक और कारकुन खड़ा था, उसने कहा हाँ उसको इसलिए टिकट देना चाहिए कि उसने 90 के इलेक्शन में हमें हराया था। अब ये है वो बेवकूफ की दोस्ती जो नुकसान देती है। फिर तुमसे किस हकीम ने कहा कि तुम जब से आम में खड़े हो गए तो आपने अपने उम्मीदवार की बेइज्जती करवा दो? तो इस किस्म के वोटर और सपोर्टर हजरात से मैं भी अदब से कहता हूं और उम्मीदवारों से भी कहता हूं कि ऐसे वोटर सपोर्टर हजरात को अलग रखें थोड़ी देर के लिए, उनके कीमती मशवरे की जरूरत नहीं है। जरूरत है हमें यहां मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के कारकुनों के मशवरे की, जो दयानतदारी से अमानतदारी से मशवरा दे सके। तो ये कमेटी के हजरात पहले तो उम्मीदवारों से बात करेंगे, फिर उसके बाद हल्का वार मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के कारकुनों से बात करेंगे। और जो आदमी इस मशवरे में तलखी पैदा करता है, मेरे नजदीक वही आदमी ऐसा है जिसको दुश्मन ने भेजा हुआ है कि तुम मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सफों में जाकर तलखी पैदा करो, इंतजार पैदा करो। मैं तो यही समझता हूं। इसलिए कोई तलखी नहीं मशवरा देने में, लोगों को दयानतदारी से ईमानदारी से मशवरा देना चाहिए। फिर ये कमेटी 2-3 दिन के अंदर मुझे रिपोर्ट करेगी। उससे भी पहले उसके साथ साथ जहां कहीं ऐसा तनाजा होगा जो ये कमेटी के लोग बैठकर दोस्ती भाईचारे मिन्नत समाजत, हमने किसी जमाने में हमारे सरदार मुनीसर खान मरहूम, ये जफर साहब को पता है, हमने एक कमेटी बनाई हुई थी उनकी सरबराई में जिसको हम तरला मार कमेटी कहते थे, TMC कहते थे उस एमसी में, कि जहां कोई नहीं राजी होता था उसको भेजते थे कमेटी को, यार तुम तरला करो मिन्नत करोगे। तो कोई तरला मार लोग भी होने चाहिए यहां जो बैठकर लोगों को राजी करें, मिन्नत समाजत करें, और उनके राजीनामे करवा के हमें कहें कि भाई ये हमने कर दिया है। और ये अल्लाह का करम है कि इस दौर में, इस पिछले चंद दिनों में बहुत ऐसे लोग, मैं बहुत उनका शुक्रगुजार हूं और अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूं कि जिसने लोगों के दिलों में ये बात डाल दी है कि बहुत लोग हैं, बहुत उम्मीदवार हैं जिन्होंने जब से मैं इसी तरह मीटिंग में खड़े होकर जी मैं आप उम्मीदवारी से दस्तबरदार हो गया, मुझे आके कहा जी उम्मीदवार तो मैं हूं लेकिन जो आप हुक्म करेंगे हम करने के लिए तैयार हैं खुशदिली से। ऐसे कई कारकुन हैं जो आपने अखबारों में भी पढ़ा होगा, बाज को मैंने बराह रास्त कहा कि अच्छा तुम कोई उम्मीदवार नहीं, उन्होंने कहा जी कोई उम्मीदवार नहीं। ये फिजा जो है मोहब्बत की फिजा, हालांकि वो भी मुस्तहिक लोग हैं, उनकी भी बरादरियां हैं, उनके भी वादे वईद हैं, लेकिन जब मेरी बात उन्होंने सुनी कहा जी ठीक है। तो इस तरह एक अच्छी फिजा ये कमेटी पैदा करने की कोशिश करेगी और उसके बाद फिर ये फाइनली मुझे रिपोर्ट करेंगे
और अगर कहीं कोई इख्तलाफ राय हुआ तो मैं इन कमेटी वालों को फिर मैं आने वाली 12-13 तारीख को दोबारा बुला रहा हूं, वहां बैठकर हम टिकटों का आखिरी ऐलान कर देंगे। ये वो सारी मश्क है नंबर 3 पॉइंट पर जो मैं आपसे गुजारिश करना चाहता था, और आप मेहरबानी करके सख्ती के साथ इसकी पाबंदी करेंगे। अब मैं पहले तो वो हल्फनामा पढ़ मेंबरों के नाम पढ़ देता हूं, फिर मैं आपको हल्फनामा पढ़ के सुनाता हूं कि मेंबरों से हमने कमेटी के मेंबरों से क्या हल्फ लिया, ताकि आप भी गवाह रहे। आपको ज्यादा पता होता है कि लोग अंदर क्या करते हैं और बाहर क्या करते हैं। ये हल्कावार नाम है सारे, इसमें ये मंजूर है या मंसूर है, क्या मसूद, मसूद खालिद हैं, ये नुक्ता डाला हुआ ना आपने, मसूद खालिद हैं, मोहम्मद यूनस हैं, मोहम्मद अयाज राजा हैं, चौधरी मोहम्मद शौकत हैं, मिर्जा जफर हैं, चौधरी मोहम्मद आरिफ हैं, फिर उसके बाद हैं मोहम्मद सईद हैं, चौधरी मोहम्मद सजावर हैं, औरंगजेब एडवोकेट हैं, चौधरी अब्दुल मालिक हैं, चौधरी रहमत खान हैं, चौधरी असर खान हैं, डॉक्टर याकूब जफर हैं, काजी मोहम्मद बशीर, सरदार मोहम्मद आलम, चौधरी मोहम्मद अशरफ, चौधरी अब्दुल रजाक, ये चौधरी अशरफ हमारे चौधरी अशरफ है, ये एक तो कैंडिडेट है ना हमारे, इनको निकालना। हाँ, ये चौधरी अशरफ ने, चौधरी अशरफ तो कैंडिडेट है, चौधरी अब्दुल रजाक हैं, चौधरी मोहम्मद रफीक हैं, सैयद नूर मोहम्मद शाह हैं, मोहम्मद हुसैन मागरे हैं, मोहम्मद शाबान मुगल हैं, सूफी अब्दुल अजीज हैं, राजा असर खान हैं, असर अली हैं, राजा राजा नवीद अख्तर, नवीद अख्तर हैं, नसार अंजुम है ये नाम जरा, और कैप्टन सुल्तान अकबर हैं। फिर चौधरी, लेकिन सुल्तान अकबर को जरूरी है कमेटी में रखना कि इनको ये सदर है जिले के, तो कोई जरूरी नहीं है कमेटी, कोई जरूरी नहीं है। चौधरी मोहम्मद अशरफ हैं, कैप्टन मोहम्मद फाजल हैं, मलक फजल करीम हैं, हाजी झंडा खान हैं, मिर्जा मोहम्मद सादक हैं, मिर्जा जुबैर अहमद हैं, चौधरी बशीर हैं, मास्टर अल्लाह दत्ता हैं, शेख मोहम्मद यूनुस हैं, राजा सईदुल्ला, राजा अब्दुल रशीद, साजिद महमूद, गुलाम हुसैन, मोहम्मद बशीर, राजा इफ्तखार अहमद, चौधरी फजल रहमान, चौधरी कुरबान पहलवान, चौधरी मोहम्मद तफैद, राजा शमीम अख्तर, मिर्जा मनसबदाद खान, राजा मोहम्मद इकबाल खान, चौधरी अरशद अली, चौधरी कुरबान अली, चौधरी अब्दुल क्यूम, इनके ये मेंबर हैं इस मरकजी कमेटी के। ये करण नजीर का नाम नहीं आया इसमें, हाँ शामिल किया ना, उनसे हल्फ तो लिया है। हाँ तो फिर बहुत अच्छा, जिनका हल्फ लिया है वो जरूर नाम लिखे, उनका नंबर 4 में लिखे, मोहम्मद आप लिख लें, और करण नजीर से, कल मोहम्मद नजीर से। ये वो हल्फनामा है जो इन लोगों को दिया गया है। मैं फलां वर्द फलां, जो कि जून 91 में होने वाले आजाद कश्मीर कानून साज असेंबली के इंतखाबात में जिला मीरपुर के मौजून उम्मीदवारों के इंतखाब के लिए सदर जमात की तरफ से कमेटी का नाम मेंबर नामजद किया गया हूं, अल्लाह ताला को हाजिर और नाजर जानकर हल्फ रियायत करता हूं कि नंबर 1, मैं इंतहाई गैर जानदारी, खलूस, नेक नियति और सिद्क दिल से मुतालका हल्का में इंतहाई मौजून और मौसर उम्मीदवार के निस्बत सदर जमात को अपनी सही राय से आगाह करूं और राय दूंगा। मैं नंबर 2, उम्मीदवार की मौजूनियत की निस्बत रिपोर्ट करते हुए किसी इलाके, जात, बरादरी, रिश्तेदारी, ताल्लुक, जाती पसंद, नापसंद या खौफ और लालच से बालातर होकर अमल करूं। नंबर 3, इस सारी मशक में सिर्फ ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के मफादात को पेश नजर रखकर सदर जमात को आगाह करूंगा और मुतालका उम्मीदवारान या किसी दूसरे शख्स पर अपनी राय का इजहार किए बगैर इंतहाई राजदारी से काम लूंगा। 4, मैं इस हल्फनामे का कौर और फेल पाबंद रहूंगा और राजदारी को कायम रखूंगा। अल्लाह ताला हमारा हामी और नासिर। ये है वो कार्रवाई। और जिम्मन एक बात ये भी अर्ज करूं कि 1990 के इंतखाबात में मुजफ्फराबाद में जब हम टिकट देने लगे तो हल्का नंबर 2 मुजफ्फराबाद में, वहां हमारे पास कोई मौजूद उम्मीदवार नहीं था, हमारा एक सिटिंग एमएलए था, लेकिन
कारकुन उस हलके के इस बात पर इसरार करते थे कि इसको टिकट न दिया जाए। वो हमारी असेंबली का मौजूद एमएलए था, 5 साल मेंबर रहा। वो एक और आदमी को टिकट दिलवाने के लिए कह रहे थे कि जो ज्यादा मारूफ शख्स नहीं था हलके में, जाना पहचाना उन्हें नहीं था, बहुत अच्छा वकील था लेकिन जाना पहचाना नहीं था। मैं सुबह अपनी वकला बरादरी से भी यही कह रहा था, तो हमने समझा कि अब कारकुन कह रहे हैं हार दो, इसे जाना ही है, सीट तो हमें अब नहीं मिल सकती क्योंकि कारकुन हमारे एमएलए से खफा है, तो हार नहीं है, तो चलो इन कारकुनों की गर्दन पर हार जीत छोड़ दें, हार गए तो कहेंगे भाई तुमने हरवाया था। आप देखें कि हुआ क्या कि मुजफ्फराबाद के सारे जिले में हम सब सीटें हार गए सिवाय उस एक सीट के, वही सीट हम जीते। ये वो बात है जो मैं बताना चाहता हूं अपने जमात के कारकुनों को बताना चाहता हूं कि जमात के अजीज भाइयों, अगर आप मिलकर सर जोड़कर नेक नीयति से इखलासमंदी से मेहनत करेंगे, आपकी नीयतें दुरुस्त हैं, आपकी जमात का किबला दुरुस्त है अल्लाह के फजल करम से, कोई वजह नहीं कि आपको कामयाबी न हो। ये इलेक्शन हम इसलिए नहीं लड़ रहे कि हमने किसी को फतह करना है और शिकस्त देनी है, ये इसलिए नहीं लड़ रहे कि इससे को हमने नामवरी हासिल करनी है। यदि आप समझें कि ये इलेक्शन हम लड़ क्यों रहे, एक तो ये कि इलेक्शन आ गया है इसलिए नहीं लड़ रहे, इस इलेक्शन को हम एक मकसद के लिए लड़ रहे हैं। आप कारकुन दोस्त अगर उस मकसद को समझ जाएंगे तो मेरा यकीन है कि फिर अल्लाह ताला के फजल करम से अल्लाह की इमदाद हमें हासिल होगी और हम कामयाबी भी हासिल करेंगे। मकसद इस इलेक्शन से आप यकीन करें कि किसी फर्द को न जितवाना मकसूद है न किसी फर्द को शिकस्त देना मकसूद, मगर एक मकसद के लिए, उस मकसद की जद में कोई शख्स भी आता है उसको हम कुछ नहीं कर सकते, उसको उससे गुजरना पड़ेगा हमें। और वो मकसद आजाद कश्मीर में एक सियासी इस्लामी अखलाक को कायम रखना है। आपने देखा इन 10 महीनों के अंदर किस क्यामत से लोग गुजरे हैं, कोई अखलाक, कोई कानून, कोई इंसानियत, कोई शराफत, कोई चीज बाकी छोड़ी है इन 10 महीनों में उन्होंने। हमारी हुकूमत ने भी बहुत गलतियां की, कारकुन नाराज थे जगह जगह, लेकिन यह क्यामत कोई बर्पा नहीं कर सकता, सोच भी नहीं सकता था कि यह क्यामत कोई बर्पा करेगा इस मुल्क के अंदर। इस मुल्क के अंदर इंसानों को भेड़ बकरी से भी बदतर समझा गया, भेड़ बकरी की भी कोई कीमत थी लेकिन मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के कारकुनों की कोई कीमत नहीं थी। ये वो क्यामत है जिससे हम गुजरे, आज उससे बदतर क्यामत आ सकती है। मेरे भाइयों और अजीजों, अगर आपने इसको न समझा तो जवाल बदस्तूर हो रहा है। पीपल्स पार्टी सिर्फ तन्हा पीपल्स पार्टी नहीं थी, उसके साथ और भी लोग तो शामिल जो आज भी इलेक्शन लड़ रहे, जिनके किस्से इंग्लिस्तान तक मशहूर है, वही लोग इलेक्शन लड़ रहे। अगर आज आपने वो न समझा, न किसी का अखलाक सलामत रहेगा, न बरादरी सलामत रहेगी, न कानून सलामत रहेगा, कुछ नहीं सलामत रहेगा। इसलिए नंबर एक बात हमारी फौरी जरूरत, जिस तरह एक आदमी को भूख लगी हुई हो, जिहाद भी हो रहा हो, हज भी हो रहा हो, लेकिन भूख लगी हुई हो तो रोटी पहले खाएगा तो फिर जिहाद करेगा और फिर जाके हज करेगा, वो भूखे पेट नहीं कर सकता। इसी तरह हमारी अव्वलीन जरूरत आजाद कश्मीर में हमारी अपनी इज्जत और आबरू की हिफाजत, इंसानियत की हिफाजत, अखलाक की हिफाजत है, कायदे और जाब्ते की हिफाजत, कानून की हिफाजत। अगर आजाद कश्मीर में हम ये नहीं मुहैया कर सकते, हम खुद अपनी इज्जत के लिए मोहताज हो जाएंगे तो हम कश्मीर की आजादी के लिए क्या, उन कश्मीरियों को क्या बताएंगे हम कि क्या हो रहा है। वो कश्मीरी इस फसाद को लेकर आपका ख्याल है जिहाद करेंगे और आजादी हासिल करेंगे। इसलिए मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के कारकुनों, ये समझो कि इस इलेक्शन का एक मकसद है और उस मकसद के लिए हम लड़ रहे हैं। अगर वो मकसद अच्छा है तो आपको सवाब मिलेगा उसका, ये भी जिहाद का हिस्सा है। इसी तरह कश्मीर की आजादी है, इसी तरह आजाद कश्मीर में इस्लामी कवानीन का निफाज और बालादस्ती है जिसके लिए हम बड़े अरसे से कोशिश कर रहे हैं। मैं आपके सामने इस बात का एतराफ करना चाहता हूं कि हम गुज़श्ता 5-6 साल में बदकिस्मती से ज्यादा मुअस्सर काम नहीं कर सके, लेकिन कोशिश करेंगे कि आइंदा हम मुअस्सर तरीके से, इसके लिए जो भी रास्ता हमें इख्तियार करना पड़ा कि हम इन चीजों के लिए मुअस्सर तरीकेकार इख्तियार करें। हम कश्मीर की आजादी की तहरीक में इस वक्त कोई मुअस्सर किरदार अदा नहीं कर रहे, हम किसी और मामले में इस वक्त कोई मुअस्सर किरदार अदा नहीं कर रहे, लेकिन आप अब अगर मुनज्जम होकर हम चल निकलेंगे
ماضی کا ہمیں تجربہ بھی ہو گیا کہ ماضی میں کیا خرابی ہوئی، کیا کمی ہوئی، ہمیں کیا کرنا چاہیے تھا جو ہم نے نہیں کیا، کیا نہیں کرنا چاہیے تھا جو ہم نے کیا ہے. یہ سب چیزیں انسان ہیں، ہم اس سے سبق سیکھتے ہیں تو آئندہ کے لیے آپ اپنا راستہ صحیح طور پر متعین کر سکتے ہیں. اس انتخاب کا مقصد آپ کے دل میں واضح ہونا چاہیے تاکہ آپ آزادی کے ساتھ، پوری دل جمعی کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ آپ الیکشن لڑ سکیں. پھر ایک چیلنج اور ہمیں اس وقت درپیش بدقسمتی سے کسی نہ کسی طریقے سے ہو گیا ہے کہ کشمیر کے لیڈروں کے بارے میں لوگ اچھی زبان استعمال نہیں کر رہے ہیں، اور اس میں بدقسمتی یہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، جیسے یہاں کل جلسہ بھی ہوا. میں اس معاملے میں ایک دو باتیں آپ سے کہنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کو مشتعل ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. آپ اپنی جیب میں دیکھیں کہ کچھ ہے کہ نہیں ہے. اگر جیب بھری ہوئی ہے، باہر کوئی کہتا رہے نا کہ یار یہ خالی جیب جا رہا ہے، اس کے پاس کچھ نہیں، آپ کو تو پتا ہے نا کہ جیب بھری ہوئی، کیا فرق پڑتا، کہتا رہے. اس لیے آپ اپنی جیب کو دیکھیں کہ اگر آپ کام ٹھیک کر رہے ہیں کوئی جو مرضی کہتا رہے کہتا رہے. دوسری بات یہ ہے کہ لوگوں کی سازش یہ بھی ہے، اور ملک گیر سازش ہے، یہ کوئی ایک جگہ کی نہیں ہے، کہ کسی نہ کسی طریقے سے ہمارا اور مسلم لیگ کا، آئی جی آئی کا اور میاں نواز شریف کا تصادم ہو جائے. اس کے لیے بھی وہ کوشش کر رہے ہیں. لوگوں کو یہ بات پسند نہیں ہے. بہت لوگ ہیں اس ملک کے اندر جن کو یہ بات پسند نہیں ہے کہ میاں نواز شریف کے اور ہمارے تعلقات اس طرح دوستانہ اور بھائیوں جیسے ہوتے جس طرح کے تھے. اس کے لیے آسان طریقہ یہ ہے کہ وہ مجھے برا بھلا کہیں گے، مسلم کانفرنس کو برا بھلا کہیں گے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلم کانفرنس کے کارکن مشتعل ہوں گے، ناراض ہوں گے، اور وہ جواب میں مسلم لیگ کو اور آئی جی آئی کو اور نواز شریف کو برا بھلا کہیں گے. یہ بالکل وہی بات ہے جو پیپلز پارٹی نے کی، کہ انہوں نے مجھے گالیاں دینی شروع کی تو میں نے بھٹو صاحب سے کہا، میں کہا بھٹو صاحب یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے کارکن آپ کو گالیاں دیں اس لیے مشتعل کر رہے ہیں. ہوا پھر وہی، ایک دفعہ مجھے بھٹو کہنے لگے کہ دیکھو بھائی آپ کے لوگ مجھے برا بھلا کہتے ہیں. میں کہا جی میں نے پہلے کہا تھا 6 مہینے کے یہی کرنے والے ہیں، پھر آپ ان کو بند کرتے ہیں. جماعت اسلامی کے ساتھ یہی ہوا کہ جماعت اسلامی جب آزاد کشمیر میں بنی تو انہوں نے یہیں سے شروع کیا کہ مجھے اور جماعت مسلم کانفرنس کو برا بھلا کہنا شروع کیا. میں نے پھر مولانا مرحوم کو منت کی، ان کے اکابرین سے کہا کہ بھائی ان کو بند کریں، ہمارے کارکن مستعد ہو کر مولانا کو برا بھلا کہیں گے جو نہیں کہنا چاہیے. میں ہم کیسے روک سکتے ہیں لوگوں کو؟ تو وہی ہوا. اب پھر وہی حکمت عملی تیسری دفعہ آزمائی جا رہی ہے. تو مسلم کانفرنس کے کارکنوں، آپ اپنی جیب میں ہاتھ ڈال کے دیکھیں، کوئی جواب ان باتوں کا مت، جو کوئی کہتا ہے اس کو کہنے دیں. آپ الیکشن لڑیں ڈٹ کر، ووٹ آپ کی جیب میں ہے، کوئی مائی کا لار آپ کے سے چھین نہیں سکتا، کسی کو نہیں دے سکتا، ووٹ آپ نے دینا. اس لیے اس کا فیصلہ کہ کیا ہونا ہے، گھوڑے اور میدان حاضر ہیں، میدان میں کرنا، وہاں فیصلہ کر کے بتانا ہے کہ ہم کیا کرنا چاہتے ہیں. کیا ہم پاکستان کے ساتھ یکجہتی کو بالکل پورے شدت کے ساتھ انشاءاللہ قائم رکھیں گے. ہم کشمیر کی آزادی کی تحریک میں جو کچھ ہم سے ہو سکتا ہے، تھوڑا ہو سکتا ہے، بہت ہو سکتا ہے، اور کچھ نہیں ہو سکتا، ہم ان کے لیے دعا نیک نیت سے خلوص دل کے ساتھ کریں گے. ہم ان کو اخلاقی امداد مہیا کریں گے، اور لیکن ہم اور مسلم کانفرنس کے اندر یکجہتی کو قائم رکھیں گے. تو اس لیے مسلم کانفرنس کے کارکنوں، یہ بھی بڑا آزمائشی مرحلہ ہے، اس کو بھی آپ انشاءاللہ آپ چند دن میری بات پر عمل کر کے دیکھیں، آپ کو نتیجہ خود نظر آنے لگے گا کہ اس کا کیا نتیجہ ہے. آپ چھیڑ چھاڑ میں بالکل شامل مت ہو. کوئی گالیاں دیتا رہے کہ اچھا بھائی ٹھیک ہے تمہارا دین ایمان جانے تم کرتے رہو. آپ اپنا کام مضبوطی کے ساتھ کرتے رہے. یہ بھی نہیں میں کہتا کہ اوپر سے کوئی گزر جائے تو لیٹر رہے نیچے، یہ بھی نہیں میں کہتا. لیکن یہ کہ اپنی جگہ جو مرضی ہے کوئی کرتا رہے، ہمارے گھر میں ہم کچھ نہیں کرنے دیں گے انشاءاللہ. تو اس لیے یہ بھی ایک بات تھی جو آپ سے مجھے بہت ضروری تھی، کیونکہ لوگ اس پر سوال پوچھتے. ایک معاملہ یہ بھی ہے کہ بہت چرچا ہے کہ مسلم لیگ بن رہی ہے، یہ بھی ایک نئی بات اس دور میں پیدا کی گئی ہے. اس بارے میں بھی میری رائے وہی ہے جو میں ابھی کہہ چکا ہوں کہ مسلم لیگ بنتی ہے کہ نہیں بنتی ہے، کیسے بنتی ہے، ہمیں ساتھ ملا کے بنتی ہے، ہمیں چھوڑ کے بنتی ہے، ہماری مخالفت میں بنتی ہے، کیسے بنتی ہے، یہ باتیں ابھی تصفیہ طلب ہیں، طے ہونا ہے. لیکن یہ بات تو طے شدہ ہے کہ مسلم کانفرنس جب تک ہے اس وقت تک ہم انشاءاللہ الیکشن لڑیں گے، الیکشن میں حصہ لیں گے. اس لیے انتخابی مہم پر اس کا کوئی اثر نہیں ہونا چاہیے، یہ بات آپ میری یاد رکھیں. ہاں البتہ
जिनके जिस तरह कुरान करीम कहता है कि बाज लोग ऐसे होते हैं कि ला इलाहा हाउलाए वला इलाहा हाउलाए, न इधर होते हैं न उधर होते हैं, वो मुजब्जबीन होते रहेंगे, हर जमाने में रहेंगे। लेकिन जिनके दिल साफ हैं, नीयतें साफ हैं, उनको चाहिए कि वो अपना इस प्रोग्राम पर अमल करें जिस प्रोग्राम का मैंने आपके साथ जिक्र किया है। अगर कोई चीज वजाहत तलब है, यानी इस वक्त तकरीरों का और वक्त नहीं है, इसीलिए ये डिसिप्लिन नाफज किया, वरना हमारे यहां ऐसे मुकर्ररीन है कि अगर चार दिन हम ये जलसा जारी रखें तो फिर भी पूरे नहीं होते। लेकिन ये है कि तकरीरों का वक्त नहीं है, इस वक्त आप मेहरबानी करके मेरी बात सुनेंगे, क्योंकि मैदान जंग में जमहूरियत नहीं होती, बदकिस्मती से मैदान जंग खत्म होता है तो फिर जमहूरियत की बात लोग करते हैं। मैदान जंग खत्म हो जाएगा फिर जमहूरियत घर में लौटा के लाए, उसको सीने से लगा के रखें, जो मर्जी करें। लेकिन इस वक्त मैदान जंग में, इस वक्त जर्नैल का हुक्म मानोगे, हमारी कौम का मिजाज ये है कि जंग में भी वो कहते हैं जमहूरियत होनी चाहिए, जर्नैल हमसे पूछ के बात करे, जर्नैल तुमसे पूछने लगेगा तो जंग खत्म हो गई होगी तब तक। इसलिए ये जमहूरियत का नहीं, ये जंग का वक्त है, सियासी जंग है, और इसको लड़ने के लिए जर्नैल का हुक्म माने। और अगर कोई राय हो इस वक्त, मिसाल के तौर पर अगर कोई आप में से मेरी कोई बात समझ में आई हो, कोई बात रह गई हो, कोई तिशनगी हो, अगर आप कोई बात पूछना चाहें बड़े शौक से पूछ सकते हैं, ताकि उसके बाद फिर पूरे अमन के साथ, इत्मीनान के साथ आप अपने काम में लग जाएं। मेरे यहां से उठने के बाद मुझे और भी काम है, मेरे यहां से उठने के बाद ये कमेटी बैठेगी, और ये कमेटी उम्मीदवारों को एक एक करके बुलाएगी, उनको सुनेगी, उसके बाद फिर हर हलके से नंबर एक से शुरू करेंगे या नंबर सात से शुरू करेंगे, जहां से मर्जी शुरू करें, वहां से शुरू करके तो फिर उस हलके के कारकुनों को बुलाएंगे, उनके साथ मशवरा करेंगे। ये मशवरा शाम तक आपने इसी तरह जारी रखनी है, उसके बाद फिर ये देखेंगे कि कहां मजीद जाना है, नहीं जाना है, क्या करना है। तो आप में से अगर कोई दोस्त, कोई भाई, कोई सवाल ऐसा जो बाकी रह गया हो, टिछना हो, पूछना चाहे तो वो पूछे, ताकि फिर हम इस तकरीब का इख्तिताम करें। अगर कोई सवाल नहीं है तो आप सोचने की जरूरत नहीं है, पहले से अगर सोचा हो। वो तरला तो मारेंगे, वो करें, वो मैंने उनके सपोर्ट कर दिया है, वो तरला पहले ही उनके सपोर्ट कर दिया है। अच्छा जी, अल्लाह आपको खुश रखे, अल्लाह जज़ाए खैर दे, बरकत अता करे, वो आखिर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हजरात, ये जिस तरह के मुजाहिद अव्वल साहब ने फरमाया है कि कर्नल नजीर कोई कार्रवाई नहीं कर सकता।